आज हम आपके लिए लेके आए एकदम बहुत ही बढ़िया। दोस्तों आज हम आपके लिए लेके आए बहुत ही बढ़िया कार, ब्रांड कार और ये भी लग्जरी कार। ठीक है, ये जो कार है बहुत दिन से लेने का मन था मेरा, लेकिन फाइनली हम इसको लेके आए। ठीक है, ये जो कार है बहुत ही लग्जरी, बहुत ही बढ़िया कार है और इस कार को अभी हम खोलने वाले हैं। ठीक है, और पहली बार देखिए मेरा मन भी बहुत ये हो रहा है, तो इसको हम अभी चलो खोलते हैं। कैसा खोलते हैं, यहाँ से खोलते हैं। लेट्स स्टार्ट। क्या हुआ? ठीक है, चलो इसको हम अभी खोलते हैं। भार्गव आपको देखने का मैं हाथ लाते तुम खोलना। ओके मैं खोलता हूँ। ठीक है, तुम हाथ लगाओ। ओह माय गॉड, इसका जो कलर है ना एकदम कातिल कलर है। ठीक है, और उससे भी कातिल ये गाड़ी है। अब देखो इसको बिल्कुल नजदीक से देखो कैसी लगती है, बिल्कुल कातिल गाड़ी है ये। ठीक है, गाड़ी है दिस इज ये है कार, लग्जरी कार। ठीक है, तो इसको हम खोलते हैं। इस कार के मैं पूरे डिटेल बताऊंगा, तो पूरा इसका प्राइस से लेके इसको कैसे ऑपरेट करते हैं, इसका विंडो कैसे है, इसके आगे का बोनेट कैसा है, सब कुछ बता दूंगा। इसके लिए आपको इस वीडियो को एंड तक देखना पड़ेगा। ठीक है, चलो हम इसको निकालते हैं। इसके लिए निकालने के लिए यहाँ पे जो स्क्रू है ये स्क्रू निकालना पड़ेंगे। तो उस स्क्रू से यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर दिए हुए हैं, तो इस स्क्रू ड्राइवर से निकालना पड़ता है। तो चलो हम इसको फटाफट निकाल लेते हैं। बहुत ही फास्ट करता हूँ। चलो और ये फोर्थ स्क्रू। ठीक है, यहाँ पे 4 स्क्रू से लगा हुआ था गाड़ी, तो इसको हमने अभी निकाल लिया है। ठीक है, अभी देखो फाइनली हम इसको निकाल रहे हैं यहाँ से। ओह माय गॉड, तो ये रही हमारी न्यू ब्रांड कार। कैसी लग रही है? बिल्कुल इसको मैं घुमाता हूँ आपके लिए। ठीक है, तो अगर इसके डिटेल में जाना चाहूँगा मैं, तो यहाँ पे इसको 2 डोर है, वो भी उसको हम ओपन और क्लोज कर सकते हैं। और इसका ओपन देखो, थोड़ा सा पुश करता हूँ तो ऑटोमेटिक चला जाता है। इसको भी थोड़ा पुश करता हूँ तो ऑटोमेटिक, जैसे रियल कार के डोर्स होते हैं ना, तो वैसे कार से ये इसको ऐसा ओपन करने का। ठीक है, ये भी करो, आप करो ओपन। ठीक है, आ रहा है आपको? हाँ ठीक है। अब अभी ये जो बोनेट है ना ये भी खोलता है, लेकिन इसको यहाँ से खोलने का कुछ प्रोविजन है नहीं। तो इसको खोलने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, यहाँ पे बटन दिया है, इसको पुश करो तो ये देखो यहाँ पे ऊपर हो जाता है। ये यहाँ पे बटन दिख रहा है, इसको अगर मैं बंद कर दूंगा तो बटन ऊपर आ जाएगा ऐसा। ये नहीं बड़ा, ये बटन जो है ना, इसको प्रेस करो प्रेस करो, की कर दिया। ये देखो यहाँ से ऊपर होगा ये, तो यहाँ से इसको ऊपर करना है। ठीक है, हाँ, और इसके टायर देख रहे हो, बिल्कुल रियल टायर लगेंगे आपको, जैसे बड़ी गाड़ी की टायर लगती है ऐसे। बेटा ऐसा नहीं करते। इधर बाबा को दे दो, बाबा को दे दो। आप ले लेना, वीडियो करने के बाद आप ले लेना। ठीक है, तो अभी इसको कैसे चलाते हैं हम वो देखते हैं। ठीक है, वैसे तो ये कार चलाने वाली है नहीं, ये कार ऐसे शोपीस कार है। इसको हम घर में रखने के लिए लोग लेते हैं, क्योंकि घर में ऐसा डोर वगैरह ओपन करके पूरा ऐसा रख देते हैं ताकि घर की शोभा बढ़े। लेकिन फिर भी आप खेलना चाहोगे तो उसको ऐसा पुश करना पड़ेगा आपको, बस पुश करो और छोड़ दो। ठीक है, ऐसा हाँ पकड़ लिया आपने, छोड़ दो, छोड़ो। ठीक है, इसको और एक बार मैं बताता हूँ। इसको ऐसा खाली पीछे पुल करना है, छोड़ देना तो जाएगी। ठीक है, तो एक कार दोस्तों, हाँ आप करो, चलो इसको पुल करो, आहिस्ता ओपन करने का, ऐसा नहीं करने का, ओपन करने का और इसे आने का, इसे बंद करने का और इसे बंद करने का। ठीक है, समझ गए मेरे बेटे ने कैसे बताया, बिल्कुल गुलाबी में बता दिया। अब मैं करूंगा बेटा, आप इधर बैठो। हाँ पुश करेगा। ओके फिनिश। ठीक है, अब मैं करता हूँ। ठीक है, तो इस गाड़ी में जब मैं लेने के लिए गया था ना, तो इसमें 3-4 कलर अवेलेबल थे, लेकिन एक कलर मेरे को बहुत ही कातिल लगा। इसके लिए मैंने एक लेके आया गाड़ी, और इसको मैं शोकेस के लिए रख दूंगा। हाँ ठीक है, ब्लू कलर तो ओके।
तो आई थिंक आज के लिए इतना ही काफी है। और इसका MRP अगर आपको जानना है तो आपको कमेंट बॉक्स में मुझको कमेंट करके पूछिएगा, मैं आपको जरूर बताऊंगा। और ये जो गाड़ी लाया हूँ मैं फ्लैट 20% ऑफ से लाया हूँ, और वो भी टाइमर से लाया हूँ, जैसे कि मैं हर चीज लाता हूँ। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही। चलो से बाय भार्गव। बाय।